कृष्ण लाल गुणपाल जी आपके फरमाइश पर एक प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को भी किसी अन्य नाम का रिंगटोन बनवाना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए सुनाते हैं इस प्यारा सा रिंगटोन को। कृष्ण लाल गुणपाल कहाँ हैं आप, फ़ोन बज रहा है, कहाँ है ध्यान आपका, जल्दी से फ़ोन रिसीव करके बात कर लीजिए। कृष्ण लाल गुणपाल कृपया कॉल अटेंड करें और बात कर लें। प्लीज फॉर द कॉल कृष्ण लाल गुणपाल जी।